वेलकम बैक एवरीवन। स्टडी एक्सप्रेस यूट्यूब चैनल पर स्वागत है सभी का। आरआरबी एनटीपीसी की टेस्ट सीरीज चल रही थी, 7 टेस्ट कंप्लीट हो गए थे। यह है टेस्ट नंबर 8। चलिए स्टार्ट करते हैं। 3 सेकंड का टाइम मिलेगा, सोचना कि आंसर क्या होगा। तो क्वेश्चन नंबर 1 है, यदि किसी गेंद को ऊर्ध्वाधर रूप से ऊपर फेंका जाए तो गुरुत्व त्वरण गेंद की दिशा में होगा, गेंद की गति की विपरीत दिशा में होगा। जैसे जैसे गेंद नीचे आती है त्वरण में वृद्धि होती है और त्वरण उच्चतम बिंदु पर शून्य हो जाता है। क्या होगा इसका उत्तर? देखिए, यदि किसी गेंद को ऊर्ध्वाधर रूप से ऊपर फेंका जाता है तो गुरुत्व त्वरण जो है ना वो गेंद की गति की विपरीत दिशा में होगा। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर बी। तो यदि किसी गेंद को ऊर्ध्वाधर रूप से ऊपर फेंका जाए तो गुरुत्व त्वरण गेंद की गति की विपरीत दिशा में होगा। क्वेश्चन नंबर 2 है, कोई साइकिल सवार किसी मोड़ में घूमता है तो वह बाहर की ओर झुकता है, भीतर की ओर झुकता है, आगे की ओर झुकता है या बिल्कुल नहीं झुकता। मान लीजिए एक सर्कल आ गया, गोला आ गया, यहाँ एक साइकिल सवार जा रहा है तो इधर मुड़ाने के लिए अभी इस तरफ तो झुका नहीं, अंदर की ओर झुकेगा ना। ऐसा आप भी झुके होंगे अगर साइकिल चलाते होंगे बचपन में, अभी भी। तो ये जो है भीतर की ओर झुकता है, मतलब अंदर की ओर झुकता है, तो बी हो जाएगा इसका आंसर। तो देखिए, कोई साइकिल सवार किसी मोड़ पर घूमता है तो वह भीतर की ओर झुकता है। क्वेश्चन नंबर 3 है, क्रिकेट का खिलाड़ी तेजी से आती हुई गेंद को क्यों अपने हाथ को जो है पीछे की ओर खींचकर पकड़ता है? हो सकता है कि उसे कम बल लगाने की आवश्यकता हो सकता है कि उसे अधिक बल लगाने के लिए समय मिल जाए, गेंद त्वरित अवस्था में रह सकती है, गेंद विश्राम की स्थिति में रह सकती है। क्या है उसका उत्तर? देखिए, इसका उत्तर हो जाएगा, हो सकता है कि उसे कम बल लगाने की आवश्यकता हो। क्रिकेट खेला होगा, पता ही होगा आपको। क्वेश्चन नंबर 4 है, निम्नलिखित में से कौन सही सुमेलित नहीं है? तापमान थर्मामीटर, दाब बैरोमीटर, वोल्टता वोल्टमीटर, दूध की शुद्धता गैलेक्ट्रोमीटर। कौन सा गलत है इसमें? देखिए, टेम्परेचर थर्मामीटर से मापते हैं, डॉक्टर ने मापा होगा आपका। दाब बैरोमीटर करेक्ट है, वोल्टता वोल्टमीटर करेक्ट है, दूध की शुद्धता तो लैक्टोमीटर से नापते हैं ना, गैलेक्टोमीटर से थोड़ी गलत है ये। क्वेश्चन नंबर 5 है, जड़त्व आघूर्ण का मात्रक क्या है? जड़त्व आघूर्ण का मात्रक क्या होता है? जड़त्व आघूर्ण का मात्रक होता है किलोग्राम मीटर स्क्वायर। क्या होता है? किलोग्राम मीटर स्क्वायर। क्वेश्चन नंबर 6 है, टैकोमीटर वह उपकरण है जिससे पाया मापा जाता है। क्या मापा जाएगा टैकोमीटर से? इनमें टैकोमीटर से क्या मापा जाता है? टैकोमीटर से मापी जाती है चाल। क्या मापी जाती है? चाल। इस प्रश्न का उत्तर दीजिए। तो एंगस्ट्रॉम क्या मापता है? क्या मापता है एंगस्ट्रॉम? तो एंगस्ट्रॉम से मापा जाता है क्या? तरंग दैर्ध्य। क्या मापा जाता है एंगस्ट्रॉम से? तरंग दैर्ध्य। एंगस्ट्रॉम में तरंग दैर्ध्य मतलब वेवलेंथ। क्वेश्चन नंबर 8 है, निम्नलिखित में से कौन सी सदिश राशि है? 2 प्रकार की राशियां होती हैं, सदिश राशि और अदिश राशि। तो यहाँ पर द्रव्यमान अदिश है, घनत्व अदिश है, समय अदिश है। त्वरण जो है एक सदिश राशि है, त्वरण एक सदिश राशि है, तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। तो देखिए, वे राशियाँ जिनमें परिमाण के साथ साथ दिशा भी हो सदिश राशियाँ कहलाती हैं। उदाहरण विस्थापन, संवेग, वेग, त्वरण, बल, बलागुण, विद्युत तीव्रता, घनत्व, चुंबकीय क्षेत्र, ये क्या हैं? ये सदिश राशियाँ हैं। क्वेश्चन नंबर 9 है, एक लड़के का भार पृथ्वी पर 600 न्यूटन है, तो इसका चंद्रमा पर भार कितना होगा? कितना होगा? देखिए, 1/6 होता है ना, तो इसको 6 से अगर भाग कर दी जाए तो 100 हो जाएगा। 100 हो जाएगा ना, 100 से कट जाएगा तो कितना हो जाएगा? 100 न्यूटन हो जाएगा। बी हो जाएगा इसका उत्तर। तो एक लड़के का भार पृथ्वी पर 600 न्यूटन है, तो इसका चंद्रमा पर भार 100 न्यूटन होगा। किसी वस्तु का भार जो भी पृथ्वी पर होता है उसका 1/6 भार चंद्रमा पर होता है। क्वेश्चन नंबर 10 है, न्यूटन प्रति किलोग्राम मात्रक है। किसका मात्रक है न्यूटन प्रति किलोग्राम? देखिए, त्वरण का मात्रक है। किसका है? त्वरण का। इसका आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर डी। तो गुरुत्व त्वरण जी का एसआई मात्रक क्या है? न्यूटन प्रति किलोग्राम होता है। क्वेश्चन नंबर 11 है, मानव नेत्र का वह भाग जो फोटोग्राफी कैमरे के द्वारा के समान कार्य करता है क्या कहलाता है? लेंस, आइरिस, तारा या पुतली, सिलियरी मसल्स मतलब रोबांभ पेशियाँ।
तो लेंस नहीं कहलाता, आइरिस नहीं कहलाता, रोमा पेशिया नहीं कहलाता, ये कहलाता है तारा या पुतली। क्या कहलाता है? तारा या पुतली। मानव नेत्र का विभाग जो फोटोग्राफी कैमरे के द्वारक, जो द्वारक होता है ना, उसकी तरह पुतली या तारा। तो मानव नेत्र का विभाग जो फोटोग्राफी कैमरे के द्वारक के समान कार्य करता है, पुतली या तारा कहलाता है, याद रखिएगा। क्वेश्चन नंबर 12 है, प्रकाश विद्युत सेल क्या करती है? विद्युत ऊर्जा को प्रकाश ऊर्जा में, ऊष्मीय ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में, प्रकाश ऊर्जा को रासायनिक ऊर्जा में, या प्रकाश ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में क्या करता है? प्रकाश विद्युत सेल। देखिए, ये प्रकाश ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में परिवर्तित करता है, तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। अब सूची 1 तथा सूची 2 में कौन सा भी सुमेलित नहीं है, बताइए जरा। कॉपरनिकस के सामने लिखा है सूर्य केंद्रीय सिद्धांत, केपलर के सामने लिखा है ग्रहों की गति के नियम, गैलीलियो के सामने लिखा है शनि के चंद्रमा की खोज की, न्यूटन के सामने लिखा है गुरुत्वाकर्षण के नियम दिए। तो ये तो बचपन में आपने पढ़ लिया होगा, गुरुत्वाकर्षण के नियम दिए हैं न्यूटन ने। केपलर ने दिए थे ग्रहों की गति के नियम, ये भी करेक्ट है। कॉपरनिकस ने कहा था कि सूर्य केंद्रीय सिद्धांत, मतलब सूर्य जो है वो केंद्र में स्थित है और सभी ग्रह इसके चारों ओर घूमते हैं, चक्कर लगाते हैं। गैलीलियो ने शनि के चंद्रमा की नहीं बल्कि बृहस्पति के चंद्रमा की खोज की थी, तो इसका आंसर हो जाएगा क्या? कौन सा यहाँ पर इनकरेक्ट है? ये करेक्ट है, ये करेक्ट है, ये करेक्ट है, ये है इनकरेक्ट है। तो क्या हो जाएगा इसका उत्तर? ऑप्शन नंबर सी। क्वेश्चन नंबर 14 है, केपलर ने खोज करके ज्ञात किया कि ग्रहों के परिक्रमा की कक्षाओं की आकृति कैसी है? दीर्घ, वृत्ताकार, वृत्ताकार, परवलयिक या फिर अपरवलयिक, अति परवलयिक। देखिए, केपलर ने कहा था कि सूर्य जो है वो केंद्र में स्थित है, सभी ग्रह जो हैं इसके चारों ओर एक दीर्घ वृत्ताकार कक्षा में गति करते हैं, पृथ्वी भी। तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, दीर्घ वृत्ताकार। नंबर 15, आँख की पुतली कम दूरी की दृष्टि के लिए स्वतः समायोजित हो जाती है। वर्ण अनुसार, मतलब वर्ण क्या होता है? रंग होता है, रंग के अनुसार स्वतः समायोजित हो जाती है। और प्रकाश की मात्रा या तीव्रता के अनुसार स्वतः समायोजित हो जाती है। फिर दृश्य, मतलब जो वस्तु दिखाई दे रही है उसके आकार के अनुसार स्वतः समायोजित हो जाती है। क्या है इसका उत्तर? देखिए, आँख की पुतली आपने देखा होगा, एकदम से तीव्र प्रकाश की मात्रा तेज होती है, तीव्रता होती है, तो स्वतः ही जो समायोजित हो जाती है, बंद हो जाती है, सिकुड़ जाती है। नंबर 16 है, प्रकाश का वेग रेडियो तरंगों के वेग की तुलना में क्या होता है? अधिक होता है, कम होता है, अनंत होता है या एक समान होता है? देखिए, जो प्रकाश का वेग है वो रेडियो वेव्स के वेग की तुलना में जो है एक समान ही होता है, तो इसका आंसर हो जाएगा डी, एक जैसा होता है, कम ज़्यादा नहीं होता। नंबर 17 है, वर्ण रंग का संबंध किससे है? वेग, गुणवत्ता से, आवृत्ति से, आयाम से, किससे है? वर्ण या रंग का संबंध, देखिए ये है आवृत्ति से। किससे है? आवृत्ति से, मतलब फ्रिक्वेंसी से। तो वर्ण या रंग का संबंध है आवृत्ति से, मतलब फ्रिक्वेंसी से। क्वेश्चन नंबर 18 है, लेज़र के अनेक अनुप्रयोग में एक अनुप्रयोग नहीं है, इनमें से कौन सा लेज़र का यूज़ नहीं है? होलोग्राफी में, चिकित्सा में, शल्य क्रिया में, या नियंत्रित ताप नाभिकीय अभिक्रिया में? देखिए, होलोग्राफी में तो है, चिकित्सा में भी है, शल्य क्रिया में भी है, नियंत्रित ताप नाभिकीय अभिक्रिया में नहीं है, तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, केवल 4। तो लेज़र के अनेक अनुप्रयोगों में एक अनुप्रयोग नियंत्रित ताप नाभिकीय अभिक्रिया नहीं है। लेज़र का फुल फॉर्म होता है क्या? वैसे लाइट एम्पलीफिकेशन बाय स्टिमुलेटेड एमिशन ऑफ रेडिएशन होता है लेज़र का, पूछ लिया जाता है कभी कभी, याद रखिएगा। अब उपयोग लेज़र के बहुत सारे क्षेत्रों में है, जैसे संचार में है, मौसम के अध्ययन में, चिकित्सा के क्षेत्र में, होलोग्राफी में, अनाज, चावल आदि खाद्यान्नों के कीड़े मारने में, और दिशा सर्वेक्षण में, वायुयान प्रदूषण के संसूचन में। आँख का ऑपरेशन लेज़र से होता है, शरीर के बाल लेज़र थेरेपी से हटाए जाते हैं आजकल। क्वेश्चन नंबर 19 है, ध्वनि तरंगों की आवृत्ति का संबंध उसके या उसकी किससे है? तारत्व से, प्रबलता से, आयाम से, किससे? देखिए, ध्वनि तरंगों की आवृत्ति का संबंध है उसके तारत्व से, किससे? पिच से, मतलब PITCH, पिच से। और प्रबलता आयाम से नहीं है, तो केवल एक ही हो जाएगा इसका आंसर, ऑप्शन नंबर ए। तो ध्वनि तरंगों की आवृत्ति का संबंध उसके तारत्व से है, मतलब पिच से है। तारत्व के कारण ध्वनि मोटी या फिर तीक्ष्ण होती है, और ध्वनि की तीव्रता अधिक होने पर तारत्व अधिक होता है, अतः ध्वनि जो है वो पतली होती है। और ध्वनि की आवृत्ति कम होने पर तारत्व कम होता है, अतः ध्वनि मोटी होती है। अच्छा, हम में तारत्व अधिक होता है, कम होता है? कम में होता है पुरुषों में, और पुरुषों की अपेक्षा स्त्रियों में तारत्व जो है वो अधिक होता है, जिसके कारण स्त्रियों की जो ध्वनि है ना वो पतली होती है, मतलब उनका जो पिच होता है वो हाई होता है, इसमें पतली होती है। इसमें उल्टा रहता है, पिच हाई होगा तो ध्वनि पतली होगी, पिच कम होगा तो ध्वनि मोटी होगी, याद रखिएगा। क्वेश्चन नंबर 20 है, हाइड्रोजन बम, ये थंबनेल पर देखा होगा आपने, किस सिद्धांत पर कार्य करता है?
यह किस नियम पर आधारित है? हाइड्रोजन बम होता है और एक होता है क्या, एक हाइड्रोजन बम है और एक दूसरा कौन सा, परमाणु बम है। तो जो परमाणु बम होता है ना, वो विखंडन अभिक्रिया के नियम पर आधारित होता है। यहाँ हाइड्रोजन बम की बात हो रही है, तो विखंडन तो इसमें होगा नहीं, इसमें होगा संलयन। और कौन सा संलयन? अनियंत्रित संलयन अभिक्रिया के नियम पर आधारित है हाइड्रोजन बम, नियंत्रित नहीं है। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। इम्पोर्टेंट है ये सवाल, याद रखिएगा इसको। तो 20 प्रश्न इसमें ऐड किए गए थे। इसी तरह के प्रश्न जो है आरआरबी एनटीपीसी में पूछे जाने हैं। इसमें ना इंग्लिश पूछी जानी है ना हिंदी पूछी जानी है, इसमें पूछी जाती है जीएस, मैथ और रीजनिंग, इन तीनों पे फोकस करना। और चौथा है करंट अफेयर्स। चलिए सब्सक्राइब जरूर करना स्टडी एक्सप्रेस चैनल को। लेटेस्ट वीडियो नोटिफिकेशन पाने के लिए क्या करना है आपको? इसका बेल आइकन प्रेस रखना है। धन्यवाद।